ناظرین پروگرام انسائٹ کے ساتھ میں ہوں سدرا ستی. ناظرین آج میں موجود ہوں پاکستان مرکزی تنظیم تاجران کی جانب سے پریس کانفرنس میں, جہاں پر انہوں نے بات کرنی ہے 13 جولائی کو انہوں نے شٹر ڈاؤن ہڑتال جو کرنی ہے اس کے حوالے سے. بیسکلی مسئلہ کچھ اس طرح سے ہوا کہ بجٹ 2019 جو ہے وہ پیش کیا گیا اور اس کے بعد سے تاجران برادری کو خاصے اعتراضات تھے. ان اعتراضات کے حوالے سے انہوں نے 32 چارٹر آف ڈیمانڈ کا نکاتی ایجنڈا جو ہے حکومت کے کو پیش کیا, جس پر حکومت نے اسے کوئی خاص جو ہے وہ رسپانس نہیں دیا. اس کے بعد سے یہاں پہ تاجران نے جو ہے وہ ہڑتال کا اعلان کیا ہے, جہاں پر پاکستان بھر میں جو ہے وہ شٹر ڈاؤن ہڑتال کی جائے گی. ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر اس 13 جولائی کی ہڑتال کے بعد بھی اگر ان کے مطالبات تسلیم نہ کیے تو وہ ہڑتال جو ہے مزید جو ہے اس کی توسیع کر دی جائے گی, اور پھر جو ہے وہ تمام جو ہیں وہ فیکٹریاں اور جو بھی وہ کام کر رہے ہیں وہ بند کر دیں گے. اسی حوالے سے آج بات کرنے کے لیے میں یہاں موجود ہوں. یہاں پر تاجران سے بات کریں گے, ان سے جانیں گے ان کے مسائل کے بارے میں, ان کے کیا مطالبات ہیں اور آخر کار حکومت ان کے مطالبات کیوں نہیں مان رہی. اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں محمد کاشف چودھری صاحب, صدر مرکزی تنظیم تاجران پاکستان. سر یہ بتائیے گا آج کی جو میٹنگ ہے, کانفرنس ہے, اس کا کیا ایجنڈا ہے, کیا مطالبات ہیں آپ کی حکومت سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستان بھر کی تاجر برادری, پاکستان کے صنعت کاروں, پاکستان کے مزدوروں, پاکستان کے کارخانوں میں کام کرنے والوں سب نے بجٹ 2019 کو مسترد کیا ہے, اس لیے کہ آئی ایم ایف کی ہدایت پر بنائے جانے والے اس بجٹ کے اندر پاکستانی قوم اور پاکستان کے تاجر کو ریلیف دینے کی بجائے ایک ایسا مشکل اور پیچیدہ بجٹ پیش کیا گیا کہ جس کے نتیجے میں ٹیکسز کا ایک ایسا پہاڑ اس قوم پر لادنے کی کوشش کی جا رہی ہے, جس سے ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی معیشت کا پہیہ رک جائے گا, پاکستان کی مارکیٹیں ویران ہو جائیں گی, پاکستان میں مزدور بے روزگار ہوں گے, پاکستان کی کارخانوں کی چمنیاں بند ہوں گی, اور اس کے نتیجے میں حکومت کو ریونیو اہداف اور ریونیو کلیکشن وہ کسی صورت میں بھی ممکن نہیں ہوگی. اس لیے ہم نے پاکستان کی معیشت کے پہیے کو چلانے کے لیے, پاکستان کے اندر اس کساد بازاری کے خاتمے کے لیے ہم نے 32 نکاتی چارٹر آف ڈیمانڈ حکومت پاکستان کو 30 جون کو پیش کیا. ہم ٹیکس دینا چاہتے ہیں, ہم محب وطن پاکستانی ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان خود مختار ہو, آئی ایم ایف کی غلامی سے نکلے, لیکن اس کے لیے طریقہ یہ ہے کہ حکومت تاجروں کے ساتھ اور صنعت کاروں کے ساتھ ایک میز پر بیٹھے. لیکن میں افسوس کے ساتھ کہوں گا کہ سمجھ نہیں آ رہی کہ حکومت کی معاشی پالیسیاں کون بنا رہا ہے اور کون سی وہ طاقتیں ہیں جو حکومت کو ناکام کرنا چاہ رہی ہیں. اس لیے ہم نے 32 نکاتی چارٹر آف ڈیمانڈ دیا, اور اس کی منظوری نہ ہونے کے بعد ہم نے 13 جولائی کو ملک گیر شٹر ڈاؤن ہڑتال کی کال دی ہے. خیبر سے لے کر کراچی تک پاکستان کی تمام مارکیٹیں, تمام بازار بند ہوں گے, پاکستان کی تمام صنعتیں بند ہوں گی, اور وہ اگر حکومت نے 13 جولائی کو بھی ہمارے مطالبات منظور نہ کیے, ابھی ہم نے ایک دن کی ٹوکن علامتی شٹر ڈاؤن کی کال دی ہے, اگر مطالبات منظور نہ کیے گئے تو اگلے مرحلے کے اندر ہم غیر معینہ مدت کے لیے اس ملک کا پہیہ جام کریں گے اور پھر اپنے ملک کے لاکھوں دکانوں. آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گی کہ آپ کو نہیں لگتا کہ ایک دن کے لیے بھی اگر آپ یہ جو ہے وہ اپنی جو ہڑتال کرتے ہیں اس سے ملک کا بہت نقصان ہوگا؟ دیکھیے ہم یہ سمجھتے ہیں, لیکن ہم کیا کریں کہ اس وقت تو کاروبار ویسے ہی نہیں ہو رہا. حکومت نے ٹیکسز کا جو پیچیدہ سسٹم لایا ہے, اگر میں اس 32 نکات پہ بات کروں تو ایک بڑا وقت درکار ہوگا. مجھے بتائیے گا کہ بجٹ 2019 میں جو پیش کیا گیا ہے آپ لوگوں کے اعتراضات کیا کیا ہیں؟ دیکھیے بجٹ 2019 کے میں اگر میں پاکستان کے چھوٹے تاجر کی بات کروں تو بنیادی طور پر پاکستان کا چھوٹا تاجر ڈاکومنٹیشن نہیں کر سکتا. یہاں پاکستان کے چھوٹے تاجر کے لیے اس بجٹ 2019 کے اندر اگر میں چند نکات میں بات کروں تو اس کو پابند کیا گیا کہ وہ جو چیز خریدے گا اور جو چیز فروخت کرے گا وہ اپنے کسٹمر سے شناختی کارڈ نمبر لے گا اور وہ اس کے اوپر لکھے گا. میں یہاں حکمرانوں سے یہ سوال کرتا ہوں کہ ہمارے کسٹمر کے اندر خواتین بھی ہیں, ہمارے کسٹمر کے اندر مختلف قسم کے لوگ موجود ہوتے ہیں, وہ کیوں ہمیں شناختی کارڈ دیں گے, کیوں ہمیں اپنے شناختی کارڈ کی کاپیاں یا شناختی کارڈ نمبر دیں گے؟ اور دوسری اہم بات یہ کہ وہ شناختی کارڈ نمبرز لینے کے بعد پاکستان کا چھوٹا تاجر اس کا ریکارڈ کہاں رکھ سکتا ہے؟ اسی طریقے سے پاکستان کے چھوٹے تاجر کو یہ کہا گیا کہ 1 کروڑ روپے سے زیادہ سالانہ سیل پہ
वो जनरल सेल्स टैक्स में रजिस्टर्ड होगा और रोज़ाना अपनी इनवाइस वो FBR के सॉफ्टवेयर में दाखिल करेगा। अगर छोटा ताजर इस डॉक्यूमेंटेशन को समझता तो वो दुकानें खोलने की बजाय कहीं पर 19वें और 20वें ग्रेड के अंदर ऑफिसर लग जाता। इसी तरीके से उसके अंदर पाबंद किया गया पाकिस्तान के छोटे ताजर को विदहोल्डिंग एजेंट बनने का। पाकिस्तान का छोटा ताजर विदहोल्डिंग एजेंट बनने की डॉक्यूमेंटेशन नहीं कर सकता। इसी तरीके से टर्नओवर टैक्स, हमारे जो होलसेलर और डिस्ट्रीब्यूटर हैं उनके ऊपर 1.5% टर्नओवर टैक्स लगा दिया गया, जबकि होलसेल के बिज़नेस के अंदर तो 1% से ज़्यादा मुनाफा नहीं होता, तो वो कैसे वो 1.5% टर्नओवर टैक्स देंगे और उसके बाद फिर वो अपने खालस मुनाफे पर इनकम टैक्स भी देंगे। तो ये मरहलावार इतने पेचीदा टैक्स सिस्टम ले आया गया है कि जो छोटे ताजर के लिए किसी सूरत मुमकिन नहीं, और उसकी वजह से मार्केटें इस वक्त वीरान हो चुकी हैं, मार्केटों में कस्टमर नहीं है, ख़रीदारी नहीं है। और इसी तरीके से जो लेकिन हुकूमत बदस्तूर यही कहती है कि ताजर बरादरान के लिए हमेशा जो है हुकूमत ने सोचा है और वो चाहते हैं कि मुल्क में जो है कारोबार अच्छी हो, हमारे मुल्क में इन्वेस्टमेंट आए, तो आपको नहीं लगता कि थोड़ी सी परेशानी या थोड़ी सी जो मुश्किलात हैं उसके बाद जो है सब कुछ बेहतर हो सकता है? इसमें जो अहम मसला है कि हमारी हमारे ताजर नुमाइंदगान की गवर्नर हाउसेस के अंदर, हमारे ताजर नुमाइंदगान की FBR के अंदर, चेयरमैन FBR के साथ, वज़ीर मुमलकत बराए ख़जाना जो वफाकी वज़ीर का हलफ उठा चुके हैं उनके साथ, सबके साथ तवील तरीन मुज़ाकरात हो चुके हैं। वो हमारी बातों को टेबल पर बैठकर तस्लीम करते हैं कि आप ये बात सही कहते हैं, लेकिन अमली तौर पर उसके पर कुछ करने के लिए तैयार नहीं। और मैं हैरान हूँ कि आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान कराची जा रहे हैं, पाकिस्तान के ताजरों के नुमाइंदा मरकजी तंजीम ताजरान पाकिस्तान के सदर की हैसियत से मैं आपके सामने मौजूद हूँ, हमें तो उन्होंने दावत नहीं दी। इसी तरीके से पाकिस्तान के लाखों छोटे शटर की नुमाइंदगी करने वालों को तो वहाँ नहीं बुलाया जा रहा, और वहाँ वो अपने ही हम ख्याल ताजर नुमाइंदों के साथ बैठकर ये कहेंगे कि सब अच्छा है, तो कौम ये सब अच्छा सुनने के लिए और पाकिस्तान का ताजर तैयार नहीं है। लेकिन अगर आज जैसे अगर मुज़ाकरात जो हैं जो भी टेबल पर बैठ के वो बात करने वाले हैं, इमरान खान अगर कामयाबी से तय पा जाते हैं तो क्या आप लोग नरमी करेंगे? मतलब बात गुजारिश करूंगा कि हमें हड़तालों का कोई शौक़ नहीं, हम इस मुल्क का पहिया बंद नहीं करना चाहते, हम तो मजबूरन शटर डाउन पे जा रहे हैं। और दूसरी बात ये कि मुज़ाकरात किसके साथ किए जा रहे हैं, हमें तो आज तक ये समझ नहीं आ रही कि इमरान खान साहब अगर कराची के अंदर जा रहे हैं तो किस से मुज़ाकरात कर रहे हैं, कराची की या पाकिस्तान की ताजर तंजीमों के नुमाइंदगान को तो उन्होंने नहीं बुलाया। और वो अपने ही लोगों से जो पहले बुलाकर और उनको सब अच्छा इस मुल्क की मईशत के बारे में कहना चाहते हैं, तो पाकिस्तान का ताजर इसको तस्लीम नहीं करेगा। मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब से आज भी पाकिस्तान के लाखों ताजरों और हज़ारों सनतकारों के बिहाफ़ पे ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि हमारे चार्टर ऑफ डिमांड की अप्रूवल का नोटिफिकेशन जारी करें। वो हमारे मसाइल को समझते हैं, वजारत ख़जाना हमारे मसाइल को समझती है, BCO मीटिंग्स हम कर चुके हैं, अब किस चीज़ के मुज़ाकरात? अब तो हुकूमत पाकिस्तान अगर मसाइल का हल चाहती है तो एक नोटिफिकेशन के ज़रिए हमारी डिमांड्स को मंजूर करने का ऐलान करे, हमें हड़ताल का शौक नहीं। लेकिन अब मुज़ाकरात के नाम पर और मुख्तलिफ़ किस्म की तिफल तसलियों से ये हड़ताल नहीं रुकेगी। आप चाह रहे हैं हुकूमत जो है वो अपने तई भरपूर इकदाम करे, फिर ही आप लोग जो है अपने मुतालबात जो हैं वो हुकूमत अमली तौर पर हुकूमत पाकिस्तान वजारत ख़जाना वो नोटिफिकेशन के ज़रिए अपने उन इकदामात को वापस लेने का ऐलान करे। कुछ इकदामात जो वो बजट के अंदर पास कर चुके हैं उसके लिए वफाकी हुकूमत के पास सदारती आर्डीनेंस का रास्ता मौजूद है, वो आर्डीनेंस लेके आए हमारी हड़ताल। लेकिन अगर वो ये नहीं करेंगे और वो ये सोचें कि झूठे वादों और तिफल तसलियों पर पाकिस्तान के ताजरों को अब बहलाया जाएगा तो अब ऐसा नहीं होगा। बहुत शुक्रिया आपका, और मैं उम्मीद करती हूँ सदर पाकिस्तान और प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो आपकी बात जो है वो सुने और ताजर बरादरी के साथ भरपूर तआवुन करें। व्यूअर्स, इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं हबीबुल्ला जाहिद साहब, चेयरमैन इस्लामाबाद यूनाइटेड ग्रुप हैं, और इनसे बात करते हैं, इनसे जानते हैं इन लोगों के क्या हुकूमत से मुतालबात हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। सर सबसे पहले ये बताइएगा क्या मुतालबात हैं, एजेंडा क्या है आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का, क्या आप लोगों के हकीकी जो हैं उनसे मुतालबात हैं हुकूमत पाकिस्तान से? हमारा सिंपल एजेंडा यह है कि हम टैक्स देना चाहते हैं, हुकूमत लेना नहीं चाहती। और ये लोगों को ये बताया गया कि पाकिस्तान के ताजर टैक्स नहीं देना चाहते, हमारा ये मुतालबा है कि हमसे टैक्स लें, ये चोरी और ये जो बाज़ इदारों की जो करप्शन है उसको ख़त्म किया जाए। तो हम यही जो नए पाकिस्तान के जो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब हैं
ہم ان سے یہ امید رکھتے تھے کہ وہ حقیقی معنوں میں جو لوگوں کے جو مسائل ہیں اور جو تاجروں سے ٹیکس وصول کریں گے، لیکن اس کا طریقہ کار ہونا چاہیے۔ اور یہ کہ تاجروں کے تمام تنظیموں کے ساتھ بیٹھ کے آج جو کراچی گئے ہیں، تو چاہیے کہ اسلام آباد میں تمام تاجروں کو بلا کے ان سے پوچھتے۔ یہی ریاست مدینہ کی جو ریاست تھی، یہی باتیں ہوتی کہ آپ اپنے مسائل ان کو پیش کرتے اور جو صحیح جائز مطالبات تھے ان کو فوری طور پر ماننے چاہیے تھے۔ یہ نہ کہ ابھی ہم جا رہے ہیں ہڑتال کی طرف، ہم اپنا نقصان کر رہے ہیں، اپنی دکانیں اپنا شٹر بند کر رہے ہیں۔ اور یقین کیجئے، آپ کو بھی پتہ ہوگا کہ ہمارے ایسے دکاندار ہیں کہ ان کو اگر صبح دکان نہ کھولیں تو رات کو ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہوتا ہے۔ سر، میں آپ کے کارڈ میں نا جو ہے وہ دیکھا، بزنس کا جو ہے آپ کا، حبیبی ریسٹورنٹ کے آپ آنر ہیں۔ جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ ریسٹورنٹس میں بھی جی ایس ٹی کو جو ہے وہ کم کر دیا گیا ہے، پہلے 17% تھا، اب 7.5% جو ہے وہ کر دیا ہے۔ آپ نے یہ لاگو کر دیا ہے، مطلب آپ بھی 7.5% ہی لے رہے ہیں؟ جی، انہوں نے بالکل کر دیا، لیکن ایک طرف سے انہوں نے 7.5 سیل ٹیکس لگایا، دوسری طرف سے جو ان پٹ تھی، جو ہم مختلف جو ہم سے گیس کے بلوں میں دوسری چیزوں میں ہم ان پٹ لیتے تھے، انہوں نے ختم کر دی۔ تو ایک طرف سے انہوں نے ہمیں ایک ریلیف دیا، دوسری طرف سے ہم سے وہ ریلیف لے لیا ہے۔ تو ایسے معاملات نہیں ہونے چاہیے، ہر چیز، یہ ہمارا ملک ہے اور تاجروں نے ہمیشہ پاکستان کی سلامتی کے لیے، پاکستان کے لیے انہوں نے قربانیاں دی ہیں، تو ان کو چاہیے کہ پاکستان کے تاجروں کے ساتھ بیٹھ کے، یہ نہ ہو کہ پہیا جام ہو جائے اور ملک کا مزید نقصان ہو۔ اس سے بیشتر تاجروں کے قائدین کے ساتھ بیٹھ کے ان تمام مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ جی زائد صاحب، ایک آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گی۔ میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ یہاں پر آئے ہیں، آپ کا کیا بزنس میں مسئلہ ہے؟ آپ کس چیز کے لیے یہاں پہ آواز اٹھانے کے لیے آئے ہیں؟ میں اسلام آباد یونائٹیڈ گروپ کا چیئرمین ہوں، اور چونکہ میرے ساتھ تمام ایسوسیشنز ہیں، تمام تاجروں، ہم اسلام آباد چیمبرز کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔ تو یہ نہیں کہ میرے مسائل وہی ہیں جو عام صارفین کے مسائل ہیں، اور یہ جتنے بھی ٹیکسز بنے پڑے ہیں یہ ڈائریکٹ افیکٹ ہوں گے، پبلک افیکٹ ہوں گے۔ اگر میں کسی چیز پہ حکومت ٹیکس لگاتی تو میں پبلک سے لوں گا، تو پبلک کے جو مسائل ہیں اگر ہم ان کو لوگوں کے سامنے، عوام کے سامنے اور حکمرانوں کے سامنے نہیں لے کے آئیں گے تو اس سے ہمارا ملک بہت پیچھے رہ جائے گا۔ یہ کہ تاجر کا اگر کوئی مسئلہ ہے تو الٹیمیٹلی جو ہے وہ عوام کا مسئلہ بن جائے گا۔ یہی مسئلہ ہے، اگر ہم جو ٹیکس وصول کریں گے تو ہم نے عوام سے وصول کرنا ہے، ہمارا کچھ مسئلہ نہیں ہے۔ ہم عوام کی جنگ لڑ رہے ہیں، ہم عوام کے مسائل پہ بات کر رہے ہیں، عوام کی ایشوز پہ بات کر رہے ہیں۔ تو لوگ یہ نہیں سمجھتے، یہ کوئی تاجروں کا، ہم ٹیکس تمام تاجر دینا چاہتے ہیں اور زیادہ دینا چاہتے ہیں، لیکن اس کا طریقہ کار ہونا چاہیے اور تاجروں کو تحفظ دینا چاہیے۔ تاجروں کو جس طرح دوسری دنیا میں ٹیکس دیتے ہیں، لیکن ان کو بچوں کو فری ایجوکیشن ہے، ان کو فری ہیلتھ ہے، تو ہمیں کیا ہے؟ ہمارے تاجروں کی زندگیاں چلی گئیں، ان کو بتے کی کال آتے ہیں، ان کو لوگ اغوا کر رہے ہیں، تو ان کے متعلق کوئی ہمیں تحفظ نہیں دیا جائے گا؟ تو تحفظ ٹیکس اس وقت دیں گے، اس وقت دینا چاہیے کہ جس وقت یہ تمام جو لوگوں کے مسائل ہیں یہ پورے ہوں۔ جی، بہت شکریہ۔ جی ویورز، اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں ندیم سید صاحب، سابقہ بلو ایریا کے پریزیڈنٹ رہ چکے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ کیا مطالبات ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، ہم جو آج یہاں اکٹھے ہوئے ہیں اس میں ہم کوئی ٹیکس کے خلاف کوئی جد و جہد یا تحریک نہیں چلا رہے ہیں۔ مین کانسیپٹ جو ہے، جس کو انڈرسٹینڈ کرنا حاکم الوقت کا بہت ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ ٹیکس کا جو ڈلیوری ہے، جو فارمز کی ڈلیوری ہے اور ساری چیزیں جو ہیں، ایک ظالمانہ ٹائپ کا اس کو رنگ دے دیا گیا ہے۔ بیسیکلی آئی تھنک حکومت جو ہے، اٹس اے فیلیئر آف حکومت کہ دے کوڈنٹ ڈلیور دا رائٹ تھنگ۔ انہوں نے اویئرنیس کریٹ نہیں کی ہے کہ ٹیکسز کو کیسے سپورٹ کرنا ہے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے جہاں پہ یہ ڈیسک پہ جا کے ہیلپ لے سکیں۔ ٹریڈر پریشان ہے، آپ ان کو آرام سے سمجھائیں، اور سیکنڈلی آپ ان کو یہ بتائیں کہ اس ٹیکس کے بعد اتنے عرصے میں یہ ہمیں فائدہ ہوگا، اس جی ایس ٹی کے بعد ہمیں یہ فائدہ ہوگا۔ اگر یہ ڈلیوری نہیں بتائیں گے تو اس وقت ہراسمنٹ کی سچویشن ہے، پینک ہے، اور ٹریڈر جو ہے اس نے ہڑتال کرنی ہے۔ اور یہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، یہ وہی طبقہ ہے جنہوں نے ہڑتال کر دینی ہے، دے آر 100% سیریس۔ دے ہیو اے یونٹی ایکچولی۔ سر، لیکن میں ایک بات اور کرنا چاہوں گی کہ یہ حکومت جو ہے اس کو سلیکٹ جو ہے وہ عوام نے ہی کیا ہے، سوری آپ ہی سب لوگ تھے، میرے آپ جیسے لوگ تھے، کچھ صحافی تھے، کچھ کاروباری لوگ تھے، کچھ جو ہے وہ ورک فورس، مطلب ہر طرح کے طبقے نے اس حکومت کو الیکٹ کیا ہے۔ اچھا، ان کا بیسکلی پرپز ہی یہ تھا کہ ہم ملک میں جو ہے وہ بہتری لائیں گے، ٹیکس وغیرہ دیا جائے گا، ملک سے
करप्शन को ख़त्म करेंगे, तो आप नहीं समझते कि टैक्स वसूली जो है वो करप्शन को ख़त्म करने की तरफ एक पहला कदम है? नहीं, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। मैं तो खुद हमने इलेक्ट किया है इनको और हम इनको लेके आए हैं और हम आज भी सपोर्ट करते हैं। मैं खुद एक बड़ा डाई हार्ड अगर आप कहते हैं तो वो पीटीआई का सपोर्टर हूं मैं। लेकिन पॉइंट ये नहीं है, पॉइंट ये है कि मेरी अपनी लिविंग है, मेरा एक बिज़नेस है। आप मेरे बिज़नेस को हर्ट करेंगे डेफिनेटली, मैं उसका आपको रिवेंज शो करूंगा और मैं उसके ख़िलाफ़ जाऊंगा। और फिर ये जो ट्रेडर है जिनकी जो मेजॉरिटी है, हम फाइलर्स हैं, हमें आप कहते हैं कि 10 लाख फाइलर नहीं है। और दूसरी तरफ जो है ये ट्रेडर जो है ये करोड़ों में है, हमारा इनके साथ लेन देन है, हमने इनके साथ चलना है। अब ये फाइलर नॉन फाइलर की गेम की बजाय आप कोई ऐसे असूल इनके लिए अपना दें जिसमें अब मैं एज ए फाइलर इनके साथ फंसा हुआ हूँ। मैं खुद एक फाइलर हूँ और मैं चाहता हूँ कि ये जो नॉन फाइलर हैं इनको आप जो फाइलर लाना चाह रहे हैं आप वो काम क्यों नहीं करते जो आपने मुझे तरबियत दे के फाइलर बनाया, वो आप इनके साथ क्यों नहीं करते हैं? वैसे अगर आप डाई हार्ड पीटीआई के फ़ैन बेशक है, लेकिन अगर आप ये देखें कि साबका हुकूमत के दौर में, आई थिंक आप प्रेसिडेंट रह चुके होंगे, तो साबका हुकूमत से अभी आप नई हुकूमत को, इस मौजूदा हुकूमत को कम आवाज़ ना करें, आप कैसे देख रहे हैं कि उस वक्त ताजर ब्रादरान को कितनी फैसिलिटीज़ दी गई थी, अब ताजर ब्रादरान के साथ जो हो रहा है उससे आप मुझे ज़रा मुवाज़ना बताएँ कि आप क्या समझते हैं क्या है? देखिए जी, एक तो जो कंपैरिजन है वो पिछली हुकूमत का और इसका ये मतलब नहीं है कि मैं पिछली हुकूमत के ख़िलाफ़ था। पिछली हुकूमत ने भी, मेरा अगर बिज़नेस है और उसके ऊपर उसने गलत किस्म का GST लगा दिया है और उसके बाद वेल होल्डिंग टैक्स भी लगा दिया, उसके बाद बैंक ट्रांजैक्शन में 50,000 से ऊपर की ट्रांजैक्शन में भी उसने डिडक्शन स्टार्ट कर दी है, डेफिनेटली वो ऑलमोस्ट मेरे वॉलेट तक पहुँच चुका है, मेरी जेब तक पहुँच चुका है। ये पिछली हुकूमत का था। अब जब ये हुकूमत आई है इसने सोने पर सुहागा, उस चीज़ को मज़ीद तेज़ कर दिया है। हम ये चाहते थे कि हर चीज़ स्टेप बाय स्टेप होती, इन्होंने स्टेप बाय स्टेप नहीं किया जिसकी वजह से एक पैनिक फैली हुई है। नंबर टू, जो पिछली हुकूमत 70 साल में नहीं कर सकी वो 11 महीने में खान साहब ने कर दिया है और हम बड़े खुश हैं कि आपने ये काम किया है। अगर आप ये समझते ही हैं कि आपने करप्ट लीडरान को अंदर कर लिया है और उनको अंदर, तो सर पहले इनसे कोई इनका रिजल्ट हमें दिखाएं और उसके बाद हमारे किसी टैक्स के ऊपर से आएँ। ये सिर्फ टैक्स का मसला नहीं है, आप ट्रैवलिंग करें तो टैक्स है, बच्चों की फ़ीस दें तो टैक्स है, ट्रेड पे टैक्स है, इनडायरेक्ट टैक्स है, डायरेक्ट टैक्स है। आप जो बाहर से आने वाला इन्वेस्टर है जब यहाँ की हायरार्की देखेगी, जब यहाँ हड़ताल देखेगी, मैं पूछना चाहता हूँ उस आपके मिनिस्टर से और खान साहब आपसे डायरेक्टली, कौन सा इन्वेस्टर माई का लाल इस मुल्क में आके इन्वेस्ट करेगा? मेरी अकल नहीं काम करती। आई एम एन MBA फ्रॉम यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, मेरा मेजर सब्जेक्ट है, मेरी अकल काम नहीं करती है, मुझे समझ नहीं आती है कि आप लोग क्या कर रहे हैं। आई डोंट अंडरस्टैंड दिस थिंग जी। मैं ये चाहता हूँ कि यार आप अपने सेगमेंट हर तरफ जो है ना, आप अपने घोड़े और ये जो आपने दौड़ा दिए हैं ना, इनको मत दौड़ाएं आप या तो करप्शन के खिलाफ है, करप्शन का पहले हमें कोई रिजल्ट दिखाएं, आपने इंसाफ करना है। ये कल 5 साल की बच्ची के साथ हुआ है, किधर हैं आप, किधर हैं, हमें करके दिखा दें आप ज़रा कुछ। इसके बाद आ जाते हैं दूसरे टैक्सेस के ऊपर, आप उस तरफ आ जाएँ, फिर हमें ये बतलाएँ कि इंसाफ भी अगर नहीं हो रहा है कुछ तो दिखाएं। आपने ये चोर पकड़े हैं, पैसे लेके दिखाएं, उसके बाद आप दूसरा पकड़ लिया उससे लेके आए, इनसे पैसे निकलवाएं तो फिर हमारे पास आए। लेकिन देखें ना, अगर आप या मैं टैक्स नहीं देंगे तो ये मुल्क की इकोनॉमी कैसे बेहतर होगी? मैं कब कह रहा हूँ टैक्स नहीं देंगे, मैं खुद फाइलर हूँ, मैं खुद टैक्स देता हूँ, मैं सब हुकूमत का जो दिया गया जो टैक्स है, मतलब जो मुतारिफ उन्होंने करवाया है, अगर हम वो टैक्स नहीं देंगे तो हम कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मुल्क तरक्की करेगा? शायद ये टैक्स देना हमारे ही मुल्क के लिए बेहतरी है। आप नहीं समझते कि अगर आप बाहर मुल्कों को कंपेयर करें तो वहाँ पर हर छोटी छोटी चीज़ पे टैक्स है और हम वो टैक्स अदा करते हैं, लेकिन हाँ पाकिस्तान में उसका आउटकम नहीं है। आप क्या समझते हैं कि ये बात बिल्कुल दुरुस्त है? मैडम, एक तो ये बात है कि बड़े भोले हैं सारे जी। टैक्स की डेफिनेशन मुझे दे दें, टैक्स की मुझे डेफिनेशन दे दें और दूसरी डेफिनेशन दहशतगर्दी की दे दें, तो मुझे समझ आए कि दहशतगर्दी की स्टेटमेंट आज तक कोई हुकूमत नहीं दे सकी है, दुनिया का अमेरिका नहीं दे सका है। टैक्स की वजाहत आज तक मुझे कोई डिस्क्राइब कर दे, व्हाट इज़ टैक्स, हाउ टू नॉट द फाइल अप द टैक्स, व्हाट इज़ टैक्स,
What is indirect tax and what is tax? How many type of the taxes are there? आप क्या चाहते हैं हमसे, मतलब आप अगर टैक्स की बात करते हैं तो क्या इनडायरेक्ट टैक्स तो सारी दुनिया दे रही है आपको, डायरेक्ट टैक्स है, डायरेक्ट टैक्स के लिए जो आपके प्रॉब्लम्स हैं उनकी अवेयरनेस करें आप जी। सर ये बताइएगा कि अगर आज इमरान खान जो है जैसे कराची में मुज़ाकरात कर रहे हैं, अगर ये मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते तो आप लोगों की हड़ताल रहेगी, और हड़ताल के बाद भी मुज़ाकरात अगर कामयाब नहीं होते तो क्या लाए अमल तैयार किया है आपकी एसोसिएशन ने? मैं ये समझता हूँ जी, बल्कि मैं ये टिप देना चाहता हूँ खान साहब को कि सर ये जो लोग हैं जिनको आप अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं सर, ये रेड़ी वाले और ये तंदूर बान हैं, तंदूर आपके बंद हो जाने हैं। आपको 13 तारीख को अगर आपने बात ना मानी, आप मुझे एक रोटी लेके दिखाइएगा तो मैं भी इस चैनल पे आपको चैलेंज करता हूँ, आप भी आ जाएंगे, दोनों हम भाई डी ग्राउंड में खड़े हो जाएंगे, आप मुझे एक रोटी ला के देंगे कि किस तंदूर से आप लेके आए हैं। एक तो ये है, फिर आप आ जाइए मेडिसिन की तरफ, मैं देखता हूँ कौन से मेडिकल स्टोर्स खुले होते हैं जी, फिर हम ये देखेंगे कि ट्रेडर्स की तजारत क्या है, अब हो क्या रहा है। हम टैक्स के ख़िलाफ़ नहीं है, नहीं है, नहीं है। आपका तरीका लेने का गलत है, गलत है, गलत है। नमाज बच्चे को पढ़ानी है, आप दो जूते मार के नमाज पढ़ाएं या उसको आप प्यार से समझाएं कि यार देखो नमाज पढ़ोगे इसमें तुम्हारा फ़ायदा है। आप हमें वो फ़ायदे वाली बात तो बताएं कि इस टैक्स का फ़ायदा क्या है, क्या आप डैम बना रहे हैं, क्या आप कर्ज़ा उतार रहे हैं, और फिर सर इतने मुश्किल में क्यों डाल दिया आपने, आपके आने से ये पैनिक क्यों फैल गई है, व्हाट्स द प्रॉब्लम इन इट सर, आप हमें वो समझाएं, आपके पैनिक क्यों फैला दिया आपने, हैरेसमेंट क्यों है, हम आपके सपोर्टर्स हैं, मैं फाइलर हूँ, मैं किस लिए डाल रहा हूँ, मैं तो नहीं डाल रहा हूँ जी, मैं तो इनको भी ये समझा रहा हूँ कि टैक्स देना ज़रूरी है, लेकिन जो चीज़ इनको समझा आप रहे हैं वो तरीकाकार गलत है। ये चाह रहे हैं ना कि वजाहत दी जाए कि आखिर ये टैक्स जो है वो कहाँ लगेगा, राइट? ठीक है, बहुत शुक्रिया सर आपका। जी मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त आगा सिराज साहब, फ्रूट मंडी के सदर हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मैडम मामा आपके मशहूर हैं कि आज हम ताजर बरदारी के बीच में आप लोग आए हुए हैं, हम लोगों ने हड़ताल के लिए 13 तारीख मुकर्रर किया हुआ है। इंशाल्लाह ताला कोई आदमी अपना बिजनेस ख़राब नहीं करते हैं, कोई आदमी अपने दुकान को नुकसान पहुंचाता नहीं है। जिस वक्त इमरान खान साहब आया था उनके साथ हम लोग खड़े थे, शाना पशाना थे, I-10 में, I-10 में असद उमर के साथ हम लोग वोट दिया, हम लोग ने उसको कामयाब किया। इसलिए कामयाब नहीं किया कि हम अपना बिजनेस ख़राब करें। तो मैं ये कहना चाहता हूँ सरकार पाकिस्तान को, इमरान खान को, कि बाद हम लोगों से बैठ कर के मशायद करें ताकि मशायद के साथ कुछ हम लोग को दे, कुछ हम लोग उसको देंगे। सर ये बताइएगा कि कितने टैक्स जो हैं वो आपके फ्रूट मंडी में, मैंने सुना सबसे ज़्यादा टैक्स लगा है, तो कितना टैक्स लगा है? मैडम बिल्कुल मुँह पे वो चीज़ सामने आता नहीं है कि अब फ्रेश फ्रूट आते हैं हम लोग के पास, कोई और चीज़ तो नहीं है, मुल्क के पास आते हैं प्रश्न पूछ आते हैं, किसी और के आते हैं, हमारे नहीं आए, जिम्मेदार के आते हैं, उसके ऊपर भी टैक्स लगवाया है। इतने कमाई जो उसके अंदर नहीं हम करते हैं, हम क्या कमाते हैं, नुकसान हम करते हैं। इन लोगों ने 10% से भी ज़्यादा टैक्स लगवाया, 20% से भी टैक्स ज़्यादा लगवाया। भाई खुदा के लिए भाई ये तरीका तो नहीं है भाई, आप इसको मेहरबानी करें, आओ बैठो इसके साथ, हम लोग आपके साथ हैं, पाकिस्तान को आबाद करने वाले हम लोग हैं, इंशाल्लाह पाकिस्तान आबाद करेंगे, हम लोग टैक्स देंगे इंशाल्लाह, टैक्स नहीं खाएंगे हम लोग, मगर थोड़ा सा मुश्किल से हम लोग को निकाल देना, बड़ी मेहरबानी मैडम, अल्लाह बहुत शुक्रिया सर। जी नाज़रीन इस वक्त मेरे से मौजूद हैं फ़हीम अहमद हाशमी, हाशमी एंड खान एसोसिएट के नाम से इनका बिज़नेस है, इनका जो बिज़नेस है वो पाकिस्तान में भी है और यूके में भी है। सो मैं इनसे ये सवाल करूँगी कि पाकिस्तान में जैसे हम यूके में टैक्स देते हैं तो हमें क्या आउटपुट मिलता है, और पाकिस्तान में जो हम टैक्स दे रहे हैं या देते थे तो हमें क्या आउटपुट मिलता है? सर सबसे पहले तो मुझे बताइएगा कि वहाँ पर और यहाँ पर आपका दोनों जगह पर बिज़नेस है, तो आप वहाँ पर जब टैक्स दे रहे हैं तो आपको उसका क्या आउटपुट मिल रहा है, तो पाकिस्तान में जो ये टैक्स दिया जिस पे अभी बहस हो रही है, जिस पे मुतालबात जो हैं वो किए जा रहे हैं, आपको क्या लगता है कि यहाँ पर क्या आउटपुट है? पहली बात तो ये है कि जो इनका माल तबाह ना अबाउट कि क्या टैक्सेस ये क्यों होने चाहिए, कौन से नहीं होने चाहिए, फॉर एग्जांपल रेवेन्यू टैक्स देयर इज नो सच थिंग एज रेवेन्यू टैक्स इन द यूके, कि आप ना कि रेवेन्यू पे टैक्स दें, टैक्स इज ऑन इनकम, ऑन प्रॉफिट, ऑन कैपिटल गेन्स, on inheritance, ठीक है, and corporate tax, ठीक है, all the taxes available there and here,
Now, the biggest difference is that here, even that, like, this withholding tax is. There's no withholding tax on things like accounts. Means, if you take money out, there's withholding tax on things like that. The biggest difference, and why these people, the traders who are poor, that they can't pay taxes because they don't have such income. The person who earns 50,000 rupees in Pakistan a month, he can't pay it. He has to pay rent, he has to pay bills. और उसके बदले क्या मिलता है उसको उसके बदले आपको कुछ नहीं मिलता वहां पे आपको एजुकेशन इज फ्री इज कंपलसरी योर हेल्थ इज फ्री एंड हेल्थ फ्री मींस फ्री एवरीथिंग इज फ्री फ्रॉम डायग्नोसिस टू कहना चाह रहे हैं कि पाकिस्तान में टैक्स तो वसूल किया जा रहा है लेकिन वो बुनियादी फायदे ही दिए जा रहे हैं जो टैक्स देने वाले को देने चाहिए टैक्स लें एंड एवरीबॉडी मैं श्योर हूं कि हर गरीब टैक्स पे करना चाहता है अगर उसका बच्चा को फ्री एजुकेशन मिले उसके बच्चों को फ्री हेल्थ मिले देन इज़ फाइन लेकिन इफ़ यू आर नॉट गिविंग एनीथिंग इन रिटर्न आपके जुडिशियल सिस्टम इज़ करप्ट आपकी पुलिस सिस्टम इज़ करप्ट ठीक है यू हैव टू सॉर्ट ऑल दैट आउट यू हैव टू हैव जस्टिस फॉर एवरीबॉडी लेकिन एज एन ओवरसीज पाकिस्तानी वहाँ पर भी मैंने काम किया यहाँ पर भी किया एंड आई एम स्टक इन द सिस्टम हियर एज़ वेल एंड देयर इज़ लॉट ऑफ फ्लॉज And this has to be rectified. इन फ्लॉस को ख़त्म किया जाना चाहिए बहुत शुक्रिया आपका जी नाज़रीन सर मेरे से मौजूद हैं शेख सलीम साहब पाकिस्तान ट्रेडर अलाइंस के जो हैं चेयरमैन हैं अस्सलाम वालेकुम सर वालेकुम सलाम सबसे पहले तो ये बताएं कि आज का जो आपने ये कॉन्फ्रेंस और ये डिनर सॉरी लंच जो है वो ऑर्गेनाइज़ किया है आप क्या समझते हैं यहाँ पर जो आप लोगों ने मुतालबात किए हैं क्या हुकूमत सुनेगी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैं गुजारिश करूँगा कि हुकूमत को सुनना पड़ेगा हमारी हुकूमत के साथ आज से 3-4 महीने पहले से नेगोशिएशन हो रही हैं और चेयरमैन एफबीआर और अहमद साहब फाइनेंस मिनिस्टर के साथ हमारी बहुत सारी मीटिंग्स हुई हैं लास्ट मीटिंग हमारी 5 तारीख को लाहौर में हमारा इकबाल हाल में कन्वेंशन था नॉर्मली होता ये है कि इस्लामाबाद वाले कहते हैं किसी भी तंजीम को इस्लामाबाद आ जाएँ लेकिन मेहरबानी हुकूमत की हमने कहा जी आप लाहौर में आएँ मरकज़ है यहाँ बैठ के तमाम तंजीमें होंगी बेहतर अंदाज में हम आपके साथ बात कर सकते हैं तो वहाँ हमारी इनके साथ काफ़ी डिस्कशंस चलती रहीं उससे पहले एफबीआर में चलती रहीं गुजारिश ये है कि हुकूमत तो शायद करना चाहती हो कुछ लेकिन ब्यूरोक्रेसी कुछ नहीं करना चाहती शनाख्ती कार्ड की एक शर्त थी वो इन्होंने कहा हम सस्पेंड कर देते हैं हमने कहा सस्पेंड नहीं से ख़त्म करना है उसके अलावा और भी जितने दीगर मसाइल थे हर मसाइल के हवाले से गोलमोल हमें जवाब दिया गया जो कि हमारे लिए नाकाबिले कबूल है हमने एक चार्टर ऑफ डिमांड तमाम तंजीमों के साथ बैठ के मुश्तरका तौर पे डिसाइड करके हुकूमत को दिया है हमारी हुकूमत से गुजारिश है कि हम हुकूमत के लिए मसाइल पैदा नहीं करना चाहते और हुकूमत बराए मेहरबानी हमारे लिए मसाइल पैदा ना करें एफबीआर जो इस वक्त एक इंतहाई बदतरीन और करप्ट तरीन इदारा है जिसका के प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान भी भरमला इजहार कर चुके हैं लेकिन उसके बावजूद सब इख्तियार एफबीआर को है फिनांस मिनिस्ट्री को है हम टैक्स देना चाहते हैं हमने हर दौर में टैक्स दिया है हमें तरीक़ाकार से इख्तलाफ है ये जो अभी तरीक़ाकार चल रहा है पकड़ो मारो बंद करो हम इसके ख़िलाफ़ हैं और गवर्नमेंट से अपील करते हैं कि हालात ख़राबी की तरफ जो जा रहे हैं और जिस तेज़ी से हालात बिगड़ रहे हैं हुकूमत को उसका इदराक होना चाहिए और ये ना समझी जैसे मेरे दोस्त ने कहा था कि खुदा ना खास्ता आप तो 50-1 करोड़ नौकरियां देने आए थे 50 लाख लोगों को बेघर कर चुके हैं तो और जिस वक्त ये मुआशी हालात अबतर होंगे कारोबार बंद होंगे बाजार सुनसान होंगे तो वो लोग घर में नहीं बैठेंगे वो लूट मार करेंगे अनारकी फैलेगी और उस अनारकी और उस लूटमार से बचने के लिए हुकूमत को फिल फॉर संजीदा मुज़ाकरात करने चाहिए ना कि वक्त गुजारने के लिए जो मुज़ाकरात किए जाते हैं हम उन्हें कंडेम्प्ट करते हैं तो आज मुज़ाकरात जो हैं वो उसके लिए वो कराची गए हैं क्या लगता है आपको अगर वो कामयाब हो जाते हैं तो उसके बाद फिर आप लोगों का क्या लाए अमल होगा जो कराची मुज़ाकरात आज हो रहे हैं मैं एक बात वाज़ेह कर दूँ गैर मुंतखब लोगों को डिवाइड एंड रूल के फार्मूले के तहत अपने चूजन बंदों को साथ बिठा के सिलेक्टिव बंदों को साथ बिठा के
اگر اسے مذاکرات کا رنگ دیں گے تو جو نیچے تاجر طبقہ بیٹھا ہوا ہے جو ڈائریکٹ افیکٹی ہیں تو وہ کبھی بھی اس چیز کو تسلیم نہیں کریں گے۔ اگر حکومت مذاکرات کرنا چاہتی ہے، یہ جو منتخب تنظیمیں ہیں ہماری پورے پشاور سے لے کے کراچی تک، ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں۔ یہ آپ ڈیوائیڈ اینڈ رول پہ جو چل پڑے ہیں، میں واضح کر دوں کہ کسی صورت حکومت اس میں کامیاب نہیں ہوگی۔ اس وقت تاجروں نے متفق کا فیصلہ کیا ہوا ہے اور اس کا نتیجہ آپ 13 تاریخ کی شٹر ڈاؤن التحال کی صورت میں دیکھیں گے کہ جس یکجہتی کا مظاہرہ 13 تاریخ کو تاجر کریں گے، اور یہ ایک پیغام ہے۔ اگر پھر بھی حکومت کو سمجھ نہ آئی تو پھر یہ کام دور تک جائے گا، اور ہم پھر حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس انارکی اور اس شٹر ڈاؤن اور اس سنسانی کو ختم کرنے کے لیے بہتر انداز میں تمام لیڈنگ تنظیمیں جو ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کے ان مسائل کو حل کیا جائے۔ جی ناظرین، جیسے کہ آپ نے پروگرام میں سنا، تمام رہنماؤں کا یہی کہنا تھا کہ حکومت کو ان کے مطالبات ماننے ہوں گے، اور اگر انہوں نے حکومت نے جو ہے ان کے مطالبات نہ مانے تو آئندہ کے لیے یہ ہڑتال میں توسیع بھی ہو سکتی ہے۔ اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اگر حکومت چاہے تو خود ہی جا کے جو ہے وہ ان کے کاروبار کو اپنے چلانا شروع کر دے اگر وہ ان کے جو ہے نکات کو نہیں مانتی۔ بیسکلی ان کا مطالبہ یہی ہے کہ تاجر برادران جو ہے ان کا کاروبار ویسے ہی ٹھنڈا پڑا ہوا ہے، جس میں مزید جو ہے وہ سست روی آ گئی ہے۔ اتنے سارے مطالبات ماننا اور اتنی سخت شرائط ماننا ان کے ہاتھ میں بالکل بھی نہیں ہے۔ اب دیکھتے ہیں حکومت کی جانب سے کیا جو ہے فیصلہ لیا جاتا ہے۔ عمران خان آج چونکہ کراچی میں موجود ہیں اور وہ مطالبات کے بارے میں بات کرنے کے لیے ہی گئے ہیں، تو شاید کچھ بہتر جو ہے وہ رائے جو ہے اس پہ اتفاق ہو جائے اور تاجران اور حکومت کے مابین جو ہیں وہ مذاکرات کامیاب ہو جائیں۔ اسی کے ساتھ میں سدرا ستی ان سائٹ سے چاہتی ہوں اجازت۔ اللہ حافظ۔